की बैठी हुई है। दीपा भूखी है। दीवा ने बहुत दिन से कुछ नहीं खाया ठीक से। डोरा इसकी बहन कहीं चली गई है, इसलिए उदास होकर ऐसे बैठ गई। दीवा बेबी डोरा वो आ गई। डोरा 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 इज हियर। डोरा कम हियर। आ जाओ बेबी। डोरा आ गई। डोरा कहीं चली गई थी। डोरा सारे टाइम ऐसे ही घूमती रहती है। डोरा दीवा, इसका नाम डोरा है और ये दीवा है। ये सारी रात ऐसी ही घूमती रहती हैं और ये डोरा दिन ब दिन दुबली होती जा रही है, क्योंकि डोरा लोगों को खाना ही नहीं मिलता। इस वजह से ये बहुत ज़्यादा दुबली है। हाँ, डोरा तो बहुत ज़्यादा एक्टिव है। डोरा बेबी कम हियर। डोरा डोरा पता नहीं डोरा को क्या दिख गया, इसलिए डोरा देखो कुछ ढूंढने गई है। डोरा को कुछ दिख गया। फिर से डोरा कहीं जाने लगी। शी ईट समथिंग। डोरा डोरा की आईज देखो। ये कहाँ मारने लगी है यार। अब बस बनाओ।